السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر وتمم الخير. رب زدني علما. رب زدني علما. اللهم رب زدني علما وألحقني بالصالحين. فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الأمي الكريم. اللهم صل على سيدنا محمد وعطرته بعدد كل معلوم لك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك وعلى المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات. حضرات علماء الكرام، بزرگان محترم، نوجوانان اسلام، عزیزان گرامی، پردہ نشی خواتین امت اسلامیہ، آج دنیا میں جس قدر آزمائش اور جس قدر حالات اور جتنی رکاوٹیں اور جتنی سازشیں اور جتنے ظلم و جبر و استبداد اسلام پر کیے جاتے ہیں یا اسلام کے ساتھ کیے جا رہے ہیں یا اللہ کے کلام پر کیچڑ اچھالنے کی ناپاک سازشیں ہر دور میں کی گئی، پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نعوذ باللہ من ذالک آپ کا خاکہ بنا کر ڈنمارک سے لے کر فرانس تک دہشت گردی کرنے کی کوشش کی گئی. تاریخ میں اٹھا کر دیکھ لے کہ جتنا مذاق اور جتنا ظلم اور جتنی تکلیفیں اسلام کو دی گئی، اسلام کے ماننے والوں کو پہنچائی گئی، اسلام کو پھیلنے سے روکنے کے لیے جتنی تدبیریں کی گئیں، جتنے پیسے خرچ کیے گئے، بڑے بڑے بجٹ پاس کیے گئے، کروڑوں نہیں بلکہ اربعہ ارب روپے خرچ کیے گئے، بڑے بڑے ذہن اس میں لگائے گئے، بڑی بڑی سازشیں اور کانسپریسی کے نام پر تھنک ٹینک قائم کیے گئے. آپ یقین مانیے، ایک ایماندار وقت کا دیانتدار مصنف اور وقت کا ایک ایماندار مورخ اگر ان حالات کا تجزیہ کرے گا تو اللہ کی قسم وہ یہ چیخ پڑے گا اور لکھنے پر مجبور ہو جائے گا کہ جو حالات اسلام کے لیے لائے گئے، پیدا کیے گئے، اگر اس کا 40واں حصہ بطور زکات اتنا سا ظلم کسی اور مذہب پر ہوتا تو خدا کی قسم اس کا وجود مٹ چکا ہوتا. لیکن یہ اسلام کی حقانیت یا اس کی صداقت ہے، یہ اللہ کا دین ہے کہ آسمان بھی اگر گر پڑے، زمین پھٹ پڑے، سورج اندھا ہو جائے، چاند مایوس اداس ہو جائے، لیکن اللہ کی قسم یہ اسلام یہ قرآن مسلمانوں کے بھروسے نہیں. یہ اسلام اور قرآن کسی جماعت اور دفتر اور کسی ادارے کے بھروسے نہیں، بلکہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسلام کو اپنا پسند سندیدہ دین اور قرآن کو اپنی آخری محفوظ کتاب قرار دیا ہے. یہ دنیا رہے یا نہ رہے، اللہ کا دین باقی رہے گا، اللہ کی کتاب باقی رہے گی، اللہ کا کلام باقی رہے گا.
दुनिया में हजारों खबीस, हजारों पागल, हजारों दहशतगर्द ऐसे आए जिन्होंने ऐलान किया हम दुनिया से इस्लाम को मिटा देंगे, हम दुनिया से कुरान को मिटा देंगे। हाँ हाँ, ऐलान होते रहे। फितने तातारी का जरा मुताला कीजिए। वो तातारी इस्लाम के मुकद्दर में एक अजब मामला रहा कि जब से इस्लाम आ रहा है तब से इस्लाम ने दोस्तों से ज्यादा दुश्मनों को देखा है, चाहने वालों से ज्यादा मुखालिफों का सामना किया है। जब दारे अरकम की चार दीवारी में उंगलियों पर गिने जाने वाले चंद मुसलमान अल्लाह के आखिरी रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के खिदमत में बैठकर इस्लाम की तालीम ले रहे थे, उस वक्त कुफारे मक्का ने कहा था कि तुम्हारा वजूद मिटा दूंगा, तुम्हारे चाहने वालों को निस्तो नाबूद कर दूंगा, इस्लाम बाकी नहीं रहेगा। वो मक्के का खत्ताब, वो जाबिर, वो बहादुर खत्ताब का बेटा जो कत्ल करने निकलता है अपनी बेनियाम तलवार को लेकर दारे अरकम पहुंचकर अपने सर को झुका देता है और कहता है सर लेने आया था, अब सर देने आया हूँ। ये तब्दीली होती है। अबू जहल ने कहा इस्लाम को मिटा दूंगा, अबू लहब ने कहा इस्लाम को मिटा दूंगा। मक्के के बड़े बड़े अरबी के अदीब और बड़े बड़े शायरों को हायर किया गया और कहा गया कि तुम आओ और कमरे में बंद होकर इन्ना आतैना कल कौसर का जवाब लिखो। तारीख गवाह है कि 6 महीने तक लिखने वालों ने कागज के टुकड़ों के सिवा और कुछ कर न सका, और ये कहता हुआ चला गया कि ये कलाम बशर का नहीं हो सकता। अल्लाह का प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिजरत कर सफर कर मदीने पहुंचते हैं। मदीने का मुनाफिक अब्दुल्लाह बिन उबै बिन सलोल मुनाफिकों का सरदार रईसुल मुनाफिकीन साजिशें करता है, जाल बुनता है, दुश्मन दुश्मनी करता है, इस्लाम आगे बढ़ता है। अबू जहल ने दौड़ाया, इस्लाम आगे बढ़ा। अबू लहब ने दौड़ाया, इस्लाम आगे बढ़ा। एक जमाना आया जब तातारियों का जुल्म बढ़ा और तातारियों ने अपने मजालिम ढाए, इतना ढाया इतना ढाया कि 3 दिनों में 18 लाख मुसलमानों को शहीद किया। और तातारियों के जात ने कहा ऐ खुदा देख मैं तेरे चाहने वालों को मिटा दिया हूँ। आप यकीन मानिए इस दुनिया में जुल्म की आंधियों ने कहा, जुल्म की आंधियों ने कहा, कुफ्र की आंधियों ने कहा, शिर्क की आंधियों ने कहा कि इस्लाम के चराग को जलने नहीं दूंगा। अल्लाह ने कहा मैं इस दीन के चराग को बुझने नहीं दूंगा। सितमगर हुनर आजमाए, तूती राजमा हम जिगर आजमाए। अभी कुछ नए नए छुटपुटैये निकले हैं लखनऊ में कि 26 आयतों को निकालो। मिया 26 तो अपनी जगह पे रहेगा लेकिन तुम जैसे खबीसों को हम जरूर निकालेंगे इंशाल्लाह, चुन चुन कर निकालेंगे। हम तो बांसुरी इसीलिए बजाते हैं कि बिल में छुपा सांप और सपोला दोनों निकल आए, दोनों बाहर निकल आए। तुम जो तलवे चाट रहे हो ना, जरा संभल कर चाटना। तारीख गवाह है कि उन तलवों में भी जहर लगा हुआ है। तलवे चाटने वाले भी बचा नहीं करते। अजीजाने मिल्लत, ये कुरान अल्लाह की सच्ची किताब है। सारा मजमा कहिए, कुरान अल्लाह की सच्ची किताब है। गवाही दीजिए ताकि फरिश्ते लिखें और हमारा नाम उसमें आए जो अल्लाह के कलाम को सच्चा मानता है। कुरान अल्लाह की सच्ची किताब है, कुरान अल्लाह की आखिरी किताब है। ईमान है हम लोगों का अल्हम्दुलिल्लाह, बेशक है, मुझे यकीन है। मैं तो सिर्फ आप लोगों के दुआओं में शामिल होना चाहता हूँ, मुझे कोई शवा नहीं है। मैं तो ये चाह रहा था कि इतने अच्छे अल्लाह के नेक लोगों के बंदों का मजमा है, मुझ जैसे गुनहगार की मगफरत हो जाए आपके आमीन की बरकत से, आपके आमीन की बरकत से। अजीजाने मिल्लत, कुरान अल्लाह की किताब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी में जो बहुत सारे मौजज़े हैं, बहुत सारे मौजज़े हैं, उसमें सबसे बड़ा मौजज़ा कुरान है। सबसे बड़ा मौजज़ा अल्लाह ताला की दूसरी किताबें भी दुनिया में आई हैं। तौरात हजरत मूसा अलैहि सलाम पे उतारी गई, जबूर हजरत दाऊद अलैहि सलाम पे उतारी गई, इंजील हजरत ईसा अलैहि सलाम के हवाले की गई, हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम पर भी सहीफे आए। सारी किताबें अल्लाह की हैं, सारी किताबें अल्लाह की हैं। जिस तरह कुरान पर ईमान लाना
करना वाजिब है, फर्ज है, उसी तरह अल्लाह की दीगर किताबों को भी ईमान लाना मानना जरूरी है। तौरात अल्लाह की किताब है, इस पर ईमान होना जरूरी है मुसलमान के लिए। जबूर अल्लाह की किताब है, इंजील अल्लाह की किताब है। अजीजान मिल्लत याद रखिए, लेकिन जब बात तिलावत की आएगी, जब बात अमल पैराई की आएगी, जब बात अहकाम की आएगी, तो याद रखे कि फिर पहले की तमाम किताबें मनसूख हैं और काबिले मुताला और काबिले तिलावत और काबिले तामील और काबिले इत्तेबा और इताअत वो अल्लाह की किताब कुरान करीम है, जो अल्लाह की आखिरी और सच्ची किताब है। अल्लाह तबारक व तआला ने अपने रसूल जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सारा मजमा के सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, अल्लाह ताला ने अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस कायनात के लिए आखिरी नबी बनाया। आपके बाद कोई नबी नहीं, इसलिए कि आपकी नबूवत जारी और सारी है और कयामत तक है। इसी तरह जो आप पर किताब नाजिल हुई कुरान, तुम देखते रहो, नहीं नहीं, अल्लाह ने फरमाया ये कुरान कलाम है मेरा, इसकी हिफाजत मैं खुद करूंगा, इसकी हिफाजत मैं खुद करूंगा। और मैं आपसे कह दूं, आज तो दुनिया में अल्लाह का शुक्र है 150 करोड़ से ज्यादा मुसलमान मौजूद हैं। अल्लाह न करे अगर दुनिया में एक भी मुसलमान ना रहे तो भी खुदा की कसम कुरान के अंदर एक जेर जबर का फर्क नहीं पड़ेगा, एक जेर जबर का फर्क नहीं पड़ेगा, क्योंकि इस किताब की हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह तबारक व तआला ने ली है। और दुनिया में अल्लाह ने दिखाया, एक बार नहीं हजारों बार दिखाया, जब कोशिशें की गई, एक वक्त आता है, एक जमाना आता है जब अब्बासी खुलफा की ताइद पाकर उस वक्त का खलीफा, उस वक्त का बादशाह कुरान को मखलूक करार देने के लिए दरबारी मौलवियों का सहारा लेता है और कहता है कि कुरान अल्लाह की मखलूक है। लेकिन एक अल्लाह का बंदा, वक्त का मुज्तहिद इमाम वक्त, वक्त का अजीम आलिम रब्बानी आरिफ बिल्लाह कुतुब वक्त हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह खड़े होते हैं और दरबारी मौलवियों को और बिकाऊ लोगों को और मिल्लत फरोशों को और वक्त के बादशाह और वक्त के ताकतवर लोगों को ललकारते हैं और फरमाते कि सुनो, अगर तुम कुरान को अल्लाह की मखलूक कहते हो तो मैं सारी दुनिया एक तरफ, मैं तन्हा एक तरफ होकर ऐलान करता हूँ कि तुम लोग जंदीक हो, तुम लोग बदमाश हो, तुम लोग शरीर हो। अल्लाह कुरान अल्लाह की मखलूक नहीं बल्कि कुरान अल्लाह की सिफत है। मतलब ये कि कुरान पार्ट ऑफ अल्लाह है, अल्लाह की खूबियों में खूबी है। जिसने कुरान को पढ़ा उसने अल्लाह की बोली अपनी जबान से अदा की, जिसने कुरान को मोहब्बत से देखा उसने अल्लाह को प्यार से देखा, जिसने कुरान को सीने से लगाया उसने अल्लाह की मोहब्बत सीने से लगाई। हजरत उमर रजी अल्लाह तआला ने कुरान को चूमा करते थे, बोसा दिया करते थे। वो उमर जो इतने सख्त हैं, जो हजरे अस्वद को बोसा देने से पहले मुखातब करते हैं कि ऐ हजरे अस्वद सुन ले, मैं जानता हूं कि तू पत्थर है, नफा और नुकसान की सिफत तुझ में नहीं है, मेरे आका ने तुझे चूमा है इसलिए मैं तुझे चूम रहा हूं। वो उमर अगर किसी को बगैर मुखातब की वे चूमते थे तो वो कुरान करीम का नुस्खा था। वो उमर ने अपनी आंखों से लगाया। हजरत इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह से कहा गया कि कुरान को अल्लाह की मखलूक मानो, इमाम ने फरमाया याद रख ले, या तो तू जिंदा रहेगा या मैं जिंदा रहूंगा, मगर इस बात पर ईमान रहेगा कि कुरान अल्लाह की सिफत है, कुरान को अल्लाह ने पैदा नहीं किया, कुरान तो अल्लाह की जात का एक हिस्सा है, एक हिस्सा है। कहा कि इमाम अहमद को जेल में डालो, फरमाया कि कबूल है, ऐ अल्लाह ये तेरा फज़ल है कि तेरे कलाम के वाइस, तेरे कलाम के सदके, तेरे कलाम के तहफ्फुज़ के लिए, तेरे कुरान की हिफाजत के लिए जेल जाना पड़ रहा है। वक्त के इमाम मुज्तहिद इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह को जेल में डाला जाता है और जल्लाद आता है और वो आपके बदन को, जिस्म को बरहना करके सिर्फ एक पायजामा, एक पायजामा शरई लटकी हुई है आपने पहन रखी है, आपके जिस्म पे कोड़ा बरसता है और एक कोड़ा पड़ता है, कहता है इमाम अहमद बिन हंबल मान ले के कुरान मखलूक
शौक है। कहा जालिम तूने तो भी एक डाला है, हजारों पढ़ेंगे जिंदगी जब तक बाकी है। यही कहता रहूंगा कि कुरान अल्लाह की सिफत है, सिफत है, सिफत है। कोड़े बरसते रहे, इमाम अहमद बिन हंबल की आवाजें आती रही। कोड़े बरसते रहे, आवाजें आती रही। एक वक्त आया कि जब एक कोड़ा जन का इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह के इजार बंद पे पड़ती है और वो इजार खुल जाती है, करीब है कि वो नीचे गिरे और आपका सतर खुल जाए। इमाम अहमद बिन हंबल अलैहि रहमा ने आसमान की तरफ चेहरा उठाया और अपने मौला को पुकारा, क्या मौला अपने कुरान के सदके मेरी इज्जत बचा ले। इतना कहना कि वो इजार नीचे के बजाय ऊपर की तरफ उठ गया। लोगों याद रखो, अगर तुम हुकूमत की नौकरी करोगे तो हुकूमत तुम्हें तनख्वाह देगी, अगर किसी प्राइवेट कंपनी की मुलाजमत करोगे तो वो तुम्हें तनख्वाह देगी, किसी दुकान पे काम करोगे वो तुम्हें अजर देगा, खेत में काम करोगे फसल मिलेगी, अगर तुम अल्लाह के कलाम की खिदमत करोगे तो वो खुदा अहकमुल हाकिमीन है, अपने कलाम के खादिमों को दूसरों का गुलाम नहीं बनाता बल्कि अपने खजाने से उसे नवाजता है। जिसे अपने मौला के खजाने से लेना हो वो मौला के कलाम की खिदमत करे। कुरान का खादिम गरीब तो हो सकता है, बदनसीब नहीं हो सकता। कुरान का खादिम कमजोर तो हो सकता है, कभी जलील नहीं हो सकता, इंशाअल्लाह कभी जलील नहीं हो सकता। अज़ीज़ान मुकर्रम, इमाम अहमद बिन हंबल रहमतुल्लाह अलैह दुआ करते थे कि अल्लाह जेल में जो मेरा एक साथी था जो चोर था तू उस पर रहम फरमा। वो जो बेचारा अंग्रेज मुलाजिम था, मुसलमान मुलाजिम अंग्रेजों का, उसका एक छोटा सा बच्चा था और वो बच्चा आपके इसी मदरसे की तरह इसी मदरसे में पढ़कर हाफिज कुरान बन चुका था। माशाल्लाह छोटा तो था मगर कुरान का हाफिज था। वो सुबह में अपने घर से अपने बच्चे को पकड़ के लाया। ये अंग्रेज ऑफिसर बिल्कुल तैयार थे कि लगता है बहुत बड़ी दलील आएगी, मुझे कॉम्पिटिशन करना पड़ेगा, बिल्कुल फ्रेश मूड में था। अंदर जो दाखिल हो तो अपने बेटे को, वो भी कुर्ता पायजामा में, अंग्रेज ऑफिसर ने कहा दलील लेकर आयो। कहा लेकर आयो? कहा है दलील? कहा ये बच्चा? कहा बच्चा और दलील? कहा का पेश करो। कहा कि आप कुरान खोलिए, वो कुरान पढ़ना जानता था अफसर। उसने कुरान खोला और इन्होंने अपने बच्चे से कहा बेटा पढ़ना शुरू करो। अब बेटे ने जो कुरान पढ़ना शुरू किया तो पढ़ता ही जा रहा है, पढ़ता ही जा रहा है, पढ़ता ही जा रहा है। हम साहब घंटों गुजर गए, वो परेशान हो रहा है। उसने कहा ये रुकेगा कब? कहा जब कुरान मुकम्मल होगा तब तो रुकेगा। कहा क्या मतलब? कहा ये पूरे कुरान का हाफिज है, एक एक हर्फ पढ़ के बताएगा और मुकम्मल कुरान पढ़ेगा। उस अफसर ने कहा कि मामला बिगड़ रहा है, एक काम करो। उसने प्रोग्राम किया कि ऐसे बच्चे कितने होंगे शहर में, 10-15 होंगे, चलो सबको उठा लेते, सबको गायब करवा देते। उसने ये प्लान किया और कहा कि इतने ऐसे बच्चे कितने? तो उस मुलाजिम मुसलमान ने कहा कि कितने हैं सही से तो ये तो नहीं मालूम, मगर लाखों से कम नहीं होंगे, लाखों से कम नहीं होंगे। कहा वो कैसे? कहा साहब ये जो मदरसे आप देख रहे हैं, ये मदरसों में कुरान के हाफिज तैयार किए जाते हैं। आपको किसने बेवकूफ, किस बेवकूफ ने कह दिया कि कुरान कागज पे लिख के महफूज है? अरे जनाब, कुरान को अल्लाह ने कागजों पे नहीं अपने बंदों के सीनों में महफूज रखा है। मुसलमानों ने उसे अपने सीने में महफूज कर लिया है। इसी दुनिया की तारीख में जब कम्युनिज्म का इनकलाब आया और लाल सुर्ख सुर्ख आंधी चली और कम्युनिस्टों का तूफान आया, तो आपको याद है ना जब सोवियत यूनियन बनाई गई तो कार्ल मार्क्स, स्टालिन, लेनिन, जॉन स्किपलर, ये सारे दुनिया के कम्युनिस्ट लोग जब जमा हुए तो मार्क्सवादी और लेनिनवादी कम्युनिस्टों ने जब सुर्ख इंकलाब के जरिए सोवियत यूनियन बनाया और बुखारा से लेकर आपके ये सारे ममालिक बुखारा, समरकंद, ताशकंद, अजरबैजान और उज़्बेकिस्तान, कजाकिस्तान, किर्गिस्तान, ये सारे ममालिक और फिर ये अफगानिस्तान तक वो आ चुके थे। जान नजीब की हुकूमत थी, उन्होंने अपना कठपुतली बना रखा था। उन्होंने जब कम्युनिज्म के जरिए और कम्युनिज्म
نظم کے خونی زنجیروں کے ذریعے جب پورے علاقے کو سرخ آندھیوں سے گھیر دیا تو انہوں نے سب سے پہلا کام یہ کیا, اسلام کو مٹایا, قرآن کو مٹایا, اذان کو بند کی, مسجدوں کو ختم کیا, مدارس کو بند کیا, اور انہوں نے اعلان کیا, انگریز نے وہ لینن تھا جس کا فرمان آیا کہ اگر کسی گھر میں قرآن کا نسخہ مل جائے گا تو اس آدمی کو سزائے موت دی جائے گی, اگر تسبیح اور مسلح مل گیا تو جیل کی ہوا کھانی پڑے گی, اور اگر کسی نے مسجد میں آگ دی اذان دی تو اسے زندہ جلا دیا جائے گا. وہ سوویت یونین, وہ ماسکو جو اذان سے محروم رہا, نمازوں سے محروم رہا, اللہ اللہ کی صداؤں سے محروم رہا, یقین مانیے اتنی سختی کے باوجود جو حفاظ تھے انہوں نے سبزی کی دکان کھول لی, کہنے کو تو وہ دکان سبزی کی تھی لیکن اصل میں وہ مکتب و مدرسہ تھا, اور کہا کہ مسلمانوں اپنے بچوں کو ہماری دکانوں میں بھیجو جو سبزیاں بیچا کریں گے. وہ بچے آتے تھے حافظ جی استاد دکھانے کے لیے سبزیاں بیچ رہے ہیں اور دن بھر بچوں کو پڑھ پڑھ کے قرآن یاد کرا رہے ہیں. ان سبزیوں کو بیچتے ہوئے, آلو کو بیچتے ہوئے, بیگن اور پلول بیچتے ہوئے ہزاروں اور سینکڑوں حافظ تیار ہوئے. بڑے بڑے درختوں کے سرنگ میں ایک استاد ایک بچے کو لے کر بیٹھ گیا اور منہ سے زبانی پڑھاتا ہوا جیسے نابینا لوگوں کو پڑھایا جاتا ہے, اس طرح حافظ قرآن بنایا. جب سرخ آندھی ختم ہوئی, جب ماسکو ٹوٹا, سوویت یونین بکھر گیا اور ماسکو کے سینے پہ لینن کا مجسمہ وہاں کی نوجوان نسلوں نے اپنے جوتوں اور بوٹوں سے توڑا ہے, اور وہ آندھیوں کو توڑا, وہ زنجیریں توڑ دی گئی, وہ کمیونزم کا جنازہ نکل گیا, اور وہ گورباچوف اور بوریس یلتسین کے زمانے میں جب کمیونزم کے تابوت میں کیل ٹھوک دی گئی اور وہ نحوست اور مردودیت ختم ہوئی تو دنیا نے دیکھا کہ ماسکو میں کیا بچا نہیں معلوم, سوویت یونین میں کیا بچا نہیں معلوم, لیکن ہم اتنا جانتے ہیں کہ مسجدیں تو نہیں تھی, مدرسے تو نہیں تھے, مگر خدا کی قسم ان سب کے باوجود ہزاروں حافظ قرآن موجود تھے. ایسی اس طرح خدمت کی گئی. عزیزان ملت, یہ قرآن کے خدام تھے جنہوں نے قرآن پر انقلاب برپا کیا. اسی کمیونزم سے متاثر ہو کر جب مصر کا انور سادات جو صدر تھا جب وہاں بھی کمیونزم لے کر گیا اور مصر کے اندر بھی کمیونزم کو نافذ کی گئی تو انور سادات اپنے سیاسی آقا بوریس یلتسین سے ملنے کے لیے, لینن سے ملنے کے لیے جب ماسکو آتا ہے تو ماسکو میں لینن کہتے ہیں, اے انور سادات تمہارا مصر تو بڑا تاریخی مقام ہے, ہمارے لیے کچھ گفٹ نہیں لائے ہو, ہمارے لیے کچھ تحفہ نہیں لائے ہو؟ انور سادات نے کہا ٹھیک ہے, اگلی بار جب آؤں گا تو تمہارے لیے بہت اہم تحفہ لاؤں گا. وہ ذہنی اعتبار سے کمیونسٹ تو ہو گیا تھا مگر تھا تو مسلمان ماں کا بیٹا, رگوں میں خون تو مسلمان ہی کا دوڑ رہا تھا, بچپن میں ماں باپ نے قرآن تو اس کو بھی پڑھائے تھے. انور سادات جب دوبارہ مصر جانے لگا, صدارتی قافلہ اور عملہ تیار ہوا, پریسیڈنشیل ڈیلیگیشن تیار کی گئی, تو آپ کو پتہ ہے انور سادات نے جن لوگوں کو اپنے ساتھ رکھا تھا اس میں مشہور زمانہ قاری قرآن مصر کے قاری عبدالباسط رحمت اللہ علیہ کو بھی ساتھ رکھا تھا. یہ قاری عبدالباسط صاحب رحمت اللہ علیہ, یہ آپ کے قریب میں دنیا کا سب سے مشہور اسلامی ادارہ دارالعلوم دیوبند کے سب سالہ جلسے میں جب قاری عبدالباسط علیہ رحمہ یہاں تشریف لائے تھے تو انہوں نے اپنا یہ واقعہ خود ہمارے اکابرین سے بیان کیا تھا کہ انور سادات نے کہا, اے قاری عبدالباسط آپ ہمارے ساتھ چلیے اور آپ ہمارے ساتھ ماسکو چلیے. وہ تیار ہو گئے, صدر کا حکم ہے, صدر کے ساتھ جہاز میں بیٹھے اور چل پڑے. جب ماسکو پہنچے تو وہاں مجلس لگائی گئی, بہت بڑا مجمع تھا, وہاں پہ لینن بیٹھا ہے, لینن کا عملہ بیٹھا ہے, لینن کی کیبنٹ بیٹھی ہے, اس کے فوج کے سپہ سالار بیٹھے ہیں, فوج کے کمانڈر ان چیف بیٹھے ہیں, پولیٹیکل تھنک ٹینک اور کمیونسٹوں کا پولیٹ بیورو بیٹھا ہوا ہے. جہاں خدا کا نام لینا جرم سے کم نہیں ہے. انور سادات بیٹھے اور اپنے داہنی طرف قاری عبدالباسط صاحب کو بیٹھایا. اس کانفرنس کے کوئی آدمی سمجھ نہیں پا رہا کہ آدمی کون ہے اور کسی کو بتایا بھی نہیں گیا. قاری عبدالباسط بیٹھے ہوئے, جب میٹنگ ہو گئی
तो लिनन ने कहा कि मिस्टर अनवर सादात, तुम कोई गिफ्ट लाए हो मेरे लिए? अनवर सादात ने कहा कि बहुत तारीखी और कीमती गिफ्ट लाया हूँ। रेडी? कहा रेडी। कहा तैयार हो? कहा तैयार। कहा तैयार, बस इतना कहना था कि दाहिनी तरफ देगा। और कारी अब्दुल बासित रहमतुल्लाह अलैह से उन्होंने कहा कि आप शुरू हो जाइए। माइक ऑन की। कारी अब्दुल बासित रहमतुल्लाह अलैह ने अल्लाह की तौफीक से कुरान पढ़ना शुरू किया। आप जानते वो कैसे कारी है? कैसे कारी थे? सुभान अल्लाह। उन्होंने जो पढ़ना शुरू किया तो पढ़ते पढ़ते चंद मिनट गुजरे थे। अनवर सादात कभी कारी साहब को देखे, कभी लिनन को देखे, क्या देख रहे? इधर कारी साहब पढ़ रहे, उधर लिनन रो रहा है, उधर लीनन रो रहा है। अनवर सादात परेशान किए, क्या हो रहा है? कुरान पढ़ा जा रहा है, वो अपना असर दिखा रहा है। दिल से जो बात निकलती है असर रखती है, पर नहीं ताकते परवाज मगर रखती है। इधर कुरान पढ़ा जा रहा है, उधर लीनन रो रहा है। जब तिलावत खत्म हुई, तिलावत मुकम्मल हुई, तो लीनन ने पूछा, अनवर सादात ने पूछा, लीनन तुम रो क्यों रहे थे? तो लीनन ने कहा, मुझे नहीं पता मैं क्यों रो रहा था, मगर ये आदमी क्या बोल रहा था? उसे पता नहीं कि कुरान पढ़ रहा है। कहा, ये आदमी क्या बोल रहा था? ये आदमी बोल रहा था और मेरा दिल खुद ब खुद मचल रहा था, मेरी आंखें बरस रही थी, मेरे काबू में मेरा जिस्म नहीं था, सारा मजमा रो रहा था। तो कुरान अल्लाह की ऐसी अजीम किताब है, जो नहीं समझता है अल्लाह का कलाम उसके दिल पर भी असर करता है। आप अल्लाह ताला इस कोरोना के वबा से पूरी दुनिया को निजात अता फरमाए, आमीन। अल्लाह ताला हमारे देश में भी शांति अता फरमाए, जल्द से जल्द हरमैन शरीफें खुल जाए। आप देखिए, जब हरम शरीफ हम लोग जाते हैं, अल्लाह के फजल करम से अल्लाह दोबारा हम सबको ले जाए, आमीन। मकबूल ज़ियारत नसीब फरमाए। रमजान के महीने में हरम शरीफ में कभी तरावी पढ़िए, लाखों लोग मौजूद हैं, लाखों, 20-25 लाख में तो कोई शक ही नहीं अंदर की बात, बाहर तो करोड़ों करोड़ में पहुंच जाते हैं लोग। इमाम साहब कुरान की तिलावत कर रहे हैं, लेकिन आप देखें हरम शरीफ में इमाम साहब जो कुरान पढ़ रहे हैं, हम और आप नियत बांध कर बैठे हुए हैं, हमारे हमारे आस पास में कौन लोग खड़े हैं पता नहीं। मालूम है कि एक बंगला बोलने वाला साहब है, एक गुजराती बोलने वाले, एक अफ्रीकी है, एक एथोपिया का काला है, एक सूडान का है, किसी को अरबी नहीं आती, कोई काला गोरा सब खड़ा है। लेकिन इमाम साहब जब पढ़ रहे, अरबी रो रहा है, हम समझ सकते हैं वो समझ रहा है इसलिए रो रहा है, लेकिन एक बांग्लादेशी रो रहा है, क्यों रो रहा है? एक जिम्बाब्वे का रो रहा है, क्यों रो रहा है? नाइजीरिया का रो रहा है, वो क्यों रो रहा है? अफ्रीका का काला रो रहा है, वो क्यों रो रहा है? कैनेडियन रो रहा है, वो क्यों रो रहा है? अरे साहब, इन सबसे आगे बढ़कर अगर चाइनीज का एक मुसलमान रो रहा है, जापान का एक मुसलमान रो रहा है, क्यों रो रहा है? वो समझ नहीं रहा है, मगर वो कुरान ऐसा है जो दिल पे असर कर रहा है। ये कुरान की अजमत, ये कुरान का तकद्दस, ये कुरान अल्लाह की अजीम तरीन किताब है जो सुनने वालों पर असर करता है। इसीलिए कहा गया कि पढ़ने वाले को जितना सवाब मिलता है, सुनने वाले को भी उतना ही सवाब मिलता है। ये वाहिद कुरान के लिए, वरना और किसी के लिए नहीं। कभी कहा गया कि दवा खाने वाले को जितना फायदा हो, देखने वाले को भी उतना ही फायदा हो? आज तक कहा गया भाई? बोलिए। निकाह में एक दूल्हे मियां का निकाह पढ़ाया जाए, जितने बाराती है देखने वाले सबका निकाह हो जाएगा। भाई ऐसा हो जाए तो कोई अपने अब्बा को जाने ना दे। बोले हमें दूसरी अम्मा नहीं चाहिए। भाई फसाद मच जाएगा, देखने वालों से होता है कि साहब एक आदमी खाना खाए देखने वालों का पेट भर जाएगा? कभी ऐसा नहीं होता। मगर अल्लाह का कलाम कुरान वाहिद ऐसी किताब है कि पढ़ने वाले को जितना सवाब मिलता है, सुनने वालों को भी उतना ही सवाब मिलता है। ये सच्चाई है। आप नमाज में सुने, आप तरावी में सुने, आप यूं बैठ कर तिलावत सुने, ये सच है ना? ये पढ़ने वाले को 10 नेकी मिलती है तो सुनने वाले को कितनी मिलती है? 8 या 10? भाई उन्हें भी तो पूरी 10 नेकी मिलती है, पढ़ने वाले की नेकी में कोई कमी नहीं। ये अल्लाह ताला के कलाम की बरकत तो अजमत है। कुरान करीम इसीलिए सारी दुनिया चाहती है कि किसी तरह कुरान को तब्दील कर दिया जाए,
ताकि मुसलमानों का रूहानी सिस्टम खत्म हो जाए, लेकिन इस सिस्टम की हिफाजत की जिम्मेदारी अल्लाह तबारक व तआला ने अपने जिम्मे लिया है। कुरान का खादिम कभी रुस्वा नहीं हो सकता। अजीजान मिल्लत, तारीख में एक बुजुर्ग गुजरे हैं जिनका नाम बिशर, बाद में एक नाम और जुड़ गया, बिशर हाफी। हाफी कहते हैं नंगे पांव दौड़ने वाले को, नंगे पांव चलने वाले को, जो चप्पल और जूता न पहने वो बिशर। जो बहुत बड़े घर के बेटे शहजादे की तरह बड़े मालदार, शराब के बड़े शौकीन, जिंदगी गुजरती थी शराब खानों में, सुबह गुजरती थी, शाम गुजरती थी, दिन गुजरता था, रात गुजरती थी। बिशर शराब खाने में बैठे रहते थे, हाथ में जाम और हाथ में पैमाना और पैमाने में जाम और लबरेज हर वक्त पी रहे हैं और बेहोश नशे में पड़े हुए हैं, नशे में लुढ़के हुए हैं। बिशर संभल नहीं पाते थे। जब कई कई दिनों के बाद मैं खाने से बाहर आते थे, वरना खाना पीना भी शराब खाने में होता था। इतना बड़ा शराबी जब बाहर निकला, एक दिन नशे में चूर था, कहीं लुढ़क कर गिर गया तो क्या देखता है कि गिरा तो निगाह पड़ी, संभल नहीं पा रहा है, आंख नहीं खोल पा रहा है कि निगाह पड़ी कि एक कागज का टुकड़ा पड़ा है जिस पर कुरान की आयत लिखी हुई है। दिल तड़प गया बिशर का, बिशर बेचैन हो गया, बिशर बेचैन होकर झूमने लगा। शराब का नशा बहुत तेज था, मगर नशा फट गया। उसने उस कागज के टुकड़े को उठाया और कहा, मौला मैं बहुत नापाक हूँ, ये तेरा पाक कलाम है। ए मेरे रब, ये इस तरह सड़क पे गिरा रहे और लोगों के पांव इस पर पड़े? नहीं मेरे रब, मैं तुझे क्या मुंह दिखाऊंगा। लड़कता रहा, चूमता रहा, वो टकता रहा, वो कभी गिरता था कभी संभलता था, मगर कागज के टुकड़े को यूं पकड़ के रखता था। लेकर बहुत दूर तक गया, जाने के बाद एक पहाड़ पर चढ़ा, संभल कर कई बार गिरा, चोट लगी, मगर वो जाता गया। पहाड़ में एक सुराख नजर आई उसे, उसने वहां वो आयत के कागज के टुकड़े को रखा और कहा, मेरे मौला यहाँ मेरा यकीन है कि इस आयत तेरे कलाम की बेअदबी नहीं होगी। ये कहकर जब वो उतरा है और उतर कर सीधा मैखाना चला गया, उसकी ये अदा अल्लाह ने अपने कलाम की अजमत करने की बरकत से, अल्लाह ने उसकी अदा ऐसी पसंद फरमाई कि अल्लाह ताला ने अपने उस जमाने में किसी महबूब वली दोस्त बंदे को ये बिशारत दी कि जाओ और ढूंढ कर मेरे बिशर से मुलाकात करो। ऐ मेरे वली, मेरे दोस्त, जाओ और मेरे बिशर को मुलाकात करो, और बिशर जब मिल जाए तो बिशर का मेरा पैगाम, बिशर को मेरा पैगाम देना। और वो पैगाम ये है कि ऐ बिशर, अल्लाह ने तुझसे दोस्ती का हाथ बढ़ाया है, क्या तू भी हाथ बढ़ाता है? ये पैगाम जाकर दे दो। वो अल्लाह के वली ढूंढने लगे गांव में और पूछे कि बिशर कहाँ है? लोगों ने कहा कि आप शरीफ आदमी है, उस गंदे आदमी को क्यों ढूंढ रहे हैं? फरमाया, नहीं नहीं, उसका बहुत इंपॉर्टेंट लेटर है मेरे पास, उसका बहुत अहम मैसेज है मेरे पास। कहा कि मुझे बताओ वो कहाँ है? लोगों ने कहा वो जहाँ है वहाँ आप नहीं जा सकते। कहा कि मेरे रब का हुक्म है, जहाँ होगा वहाँ जाऊंगा। लोगों ने कहा शहर के कोने पे वो जो बड़ा मशहूर मैखाना है, जहाँ जाम छलकती है, पैमाने गरजते हैं, जहाँ पीने वाले आपस में टकराते हैं, वही तो बिशर रहता है, वही तो बिशर का ठिकाना है। ये अल्लाह वाले शराब खाने में चले गए, दरवाजे पे दस्तक दी, किसी ने खोला और वो शर्मा कर अंदर चला गया कि अल्लाह ये क्या कयामत हो गई, अब तक तो हम आते थे, अब अल्लाह वाले भी आने लगे, अब हजरत वक्त अल्लामा भी आने लगे। ये कहकर वो पीछे चला गया। एक शराबी बाहर निकला और कहा, हजरत साहब आप गलत जगह आ गए, ये जगह आपके आने की नहीं है। हजरत ने कहा कि ये बताओ बिशर है यहाँ पे? कहा कि बिशर तो है मगर नशे में चूर है। कहा कि वो जिस तरह भी है उसको बोलो मैं मिलना चाहता हूँ। लोगों ने जाकर कहा, बिशर कोई अल्लाह वाले तुझसे मिलना चाहता है। बिशर उठा और जाम को फेंका और पैमाने को नीचे पटका और संभलता हुआ टकता हुआ बाहर आया, हजरत के सामने खड़ा हुआ, नंगे पांव था। हजरत ने फरमाया, बिशर अल्लाह ने तुझे दोस्ती का पैगाम दिया है। इतना सुनना था कि वो नंगे पांव दौड़ गया और कहा कि अल्लाह ने मुझसे दोस्ती का वादा किया है, ये बिशर भी अल्लाह से अब दोस्ती को निभाएगा। नंगे पांव दौड़ गए, जिंदगी
जिंदगी में फिर कभी शराब खाने की तरफ नहीं लौटे और अल्लाह के बड़े वली बन गए। अल्लाह ने अपनी महबूबियत अता फरमाई, विलायत अता फरमाई, बहुत बड़े वली बने। नाम पड़ा बिशर हाफी, यानी नंगे पांव चलने वाला। अल्लाह ने इतना बड़ा मकाम दिया, इतना बड़ा मकाम अता फरमाया कि बिशर अपने घर से जिस रास्ते मस्जिद जाते वो नंगे पांव जाते थे। जानते उस रास्ते में जानवर लीद नहीं किया करता था। बिशर जिस रास्ते पे चलते उस रास्ते में जानवर गंदगी नहीं किया करता था। एक दिन अचानक एक रास्ते में एक जानवर ने गंदगी कर दी, बुढ़िया की नजर पड़ गई। वह बुढ़िया जैसी देखती है कि इस रास्ते से बिशर जाता है और जानवर ने गंदगी कर दी है, वह बुढ़िया कहने लगी, इन्ना लिल्लाही व इन्ना इलैहि राजिऊन। लगता है कि आज बिशर हाफी का इंतकाल हो गया है, वरना वो जब तक जिंदा होता जानवर भी एहतराम कर रहा था। जब आदमी कुरान का एहतराम करता है तो जमीन पर हर मखलूक अल्लाह की उसका एहतराम करती है। ये बिशर हाफी ने अल्लाह ने दिखाया, देखो ये मेरे महबूब बंदे, आज ये मदरसे जिंदा इसलिए हैं कि ये कुरान की खिदमत कर रहे हैं। अल्लाह ताला इन्हें सही खिदमत करने की तौफीक अता फरमाए। अज़ीज़ाने मिल्लत, इसी हिंदुस्तान में कई बार कोशिशें की गई। एक बार और हैदराबाद का रहने वाला एक शख्स था जिसका नाम था चांदमल चोपड़ा। उसका भी एक बार खोपड़ा खराब हो गया था और हैदराबाद से उसे कलकत्ते बुलाया गया और कलकत्ते के बदमाशों ने कहा, आप कलकत्ता हाई कोर्ट में केस करो, हिंदुस्तान में कुरान पर बैन लगाई जाए। उसने मुकदमा कर दिया चांदमल चोपड़ा ने कि हिंदुस्तान में कुरान पर पाबंदी लगाई जाए। एक लेडी जज थी पद्मा खस्तरगी, वो उस मुकदमे को सुनवाई के लिए कबूल कर ली। हंगामा मच गया, हिंदुस्तानी मुसलमानों पर कयामत टूट पड़ी कि क्या हो रहा है। उस वक्त मगरबी बंगाल के वजीर आला थे ज्योति बासु, थे तो वो भी कम्युनिस्ट, मगर वो असेंबली में खड़े हुए और गरजने लगे और उन्होंने गरज कर कहा, कुरान पर पाबंदी लगाने की हिम्मत किसकी हुई है। और ये कहते हुए ज्योति बासु ने कहा था, ये केस मुसलमान नहीं बल्कि गवर्नमेंट ऑफ वेस्ट बंगाल लड़ेगी। वो तारीख याद है जब 13 मई बरोज सोमवार 1985 को कलकत्ता के हाई कोर्ट में मुकदमे की सुनवाई हो रही थी। राजीव गांधी ने दिल्ली से एक वकील भेजा था अटॉर्नी जनरल मिस्टर प्रसारण को, और फिर वेस्ट बंगाल ने असिस्टेंट अटॉर्नी जनरल को भी अपॉइंट किया। वकला की टीम थी, लाखों मुसलमान रोजे में थे। हमारी बहने उस दिन रोजा रखकर घरों में अल्लाह के सामने रो रही थी कि अल्लाह तेरे कलाम की आबरू का सवाल है। बच्चों ने रोजा रखा था कलकत्ते में उस दिन, लोग रो रहे थे, मस्जिदों में कोहराम मची हुई थी। सुनवाई का वक्त 11 बजे अदालत में थी, मुसलमान रोते बिलखते थे, अल्लाह वाले तड़प रहे थे। अदालत में मुकदमे की सुनवाई शुरू हुई, वो हमारा हिंदू भाई वकील, हमें इस देश भारत पे और भारत के हिंदू भाइयों पे गर्व है कि इन्होंने, इनके शांतिपूर्ण लोगों ने कुछ बदमाशों की वजह कर, हम सारे लोगों पर शक नहीं कर सकते, और कुछ बदमाशों की वजह कर हम अपने एहसान करने वालों का एहसान नहीं भूल सकते। तो हमारे हिंदू भाई वकील कलकत्ता के हाई कोर्ट में खड़े हुए और उन्होंने कुरान की अजमत पर ऐसी तकरीर शुरू की जैसे लगा कोई मुफस्सिर कुरान बोल रहा है, कोई वक्त का चाहने वाला दीवाना बोल रहा है। बोलते बोलते दिल्ली से मिस्टर प्रसारण जब कलकत्ता लैंड करते हैं तो एयरपोर्ट पे उतरकर सीधा हाई कोर्ट आते हैं और कोर्ट में खड़े होकर अदालत से कहते, मिलाद मेरे जज साहब, ये तो सुनिए, मैं आपसे एक सवाल पूछता हूँ। वो सवाल ये है कि कोई मुसलमान अगर आपकी अदालत में किसी मुकदमे की गवाही देना चाहे तो आप उसकी गवाही कैसे सच समझते हैं। जज साहब ने कहा, हम उसकी गवाही से पहले कुरान पर उसका हलफ लेते हैं। कुरान पेश करते हैं कि मुसलमान कुरान पर हाथ रखकर कहता है कि कहो, जो कहूंगा सच कहूंगा। हिंदू भाई गीता पर हाथ रखकर कहते हैं, जो कहूंगा सच कहूंगा। क्रिश्चियन बाइबल पर हाथ रखकर कहते हैं, जो कहूंगा सच कहूंगा। वकील साहब ने कहा, मिलाद जज साहब, जिस कुरान की सच्चाई और उस कुरान पर लिए गए हलफ को अदालत सच तस्लीम करती है, उस कुरान की किताब पर अदालत में मुकदमा नहीं चल सकता।
ये दलील सुनना था कि जज साहब ने कलम उठाया और मुकदमा खारिज किया और फरमाया कुरान अल्लाह की किताब है, आसमानी किताब है, जमीन के किसी अदालत में इस पर मुकदमा नहीं चल सकता। वो तारीख साज फैसला, आज एक पागल, एक बदनाम जमाना, रुसवाए जमाना, दहशत मर्दूद, मैं उसे किसी जानवर से भी तशबीह नहीं दे सकता, इसलिए कि जानवर तो उससे भी अच्छे होते हैं। मैं उसे कुत्ता भी नहीं कह सकता, ये कुत्तों का इंसल्ट होगा, क्योंकि आज दुनिया में कुत्ते बहुत इज्जतदार हो गए, बहुत बड़े बड़े मकाम इनको मिले, अब तो कुत्ते ऑफिसर बन गए, पता है कि नहीं आप लोगों को? हाँ, उनको स्टार मिलते, अब तो बाज कुत्ते इतने बड़े हैं कि वीवीआईपी भी उस वक्त तक नहीं जा सकता जब तक कि कुत्ते साहब उसको पास न कर दो। इसलिए कुत्तों की इंसल्ट तो की नहीं जा सकती। आप देखिएगा, बाज कुत्ते इतने महंगे होते हैं कि उनका मालिक बेचारा पीछे होता है, कुत्ते आगे होता है, वो आगे आगे चलता है, पीछे पीछे दौड़ता है, समझ में नहीं आता ये कुत्ता है या वो कुत्ता है, इसलिए अब तो वो भी नहीं कहा जा सकता। लेकिन अजीजा ने मिल्लत याद रखिएगा, मैं मुबारकबाद देता हूँ इस मुल्क के शिया भाइयों को, उलमा को, कि उन्होंने एक आवाज होकर उस कमबख्त मर्दूद का बायकॉट किया। बेशक उन्होंने अच्छा काम किया, बड़ी कोशिशें की गई थी लड़ाने की, इख्तलाफ करने की, मगर ये सारे सबोताज हो गए। और मुझे इस मुल्क की अदालत पर मुझे उम्मीद है कि हमारे मुल्क की मुअज्जज अदालत सुप्रीम कोर्ट उस पिटीशन को खारिज करेगी और अदालत का वक्त जाये करने के जुर्म पे इस पर भारी जुर्माना भी आयद करेगी इंशाअल्लाह। वरना हमारा नुक्ते नजर और हमारा स्टैंड ये है कि कुरान अल्लाह की किताब है, किसी अदालत में इसके मुकदमे को हम तस्लीम ही नहीं करते, हम मानते ही नहीं है। हालांकि फरीक हम लोगों को भी बनाया गया, ठीक है, उम्मीद है कि हमारे जज साहिबान समझेंगे, अजीजाने मिल्लत, लेकिन अल्लाह का एक बड़ा फजल हुआ है, जिस दिन से यह हंगामा हुआ है हमारे दूसरे भाइयों में कुरान पढ़ने वालों की तादाद बढ़ गई है माशाल्लाह। अब वो जज साहिबान 26 आयतें पढ़ना चाहते हैं कि साहब वो कौन सी आयतें? हमारे एक दोस्त है, बड़े स्कॉलर है, हिंदू भाई है, उन्होंने कहा कि हमें एक कुरान शरीफ की जरूरत है। मैंने कहा इंतजाम करता हूँ, घबराइए मत, घबराइए मत, मुसलमानों में आपसे कहना चाहता हूँ, ये कुरान बाप के मरने पर पढ़ा जाएगा, ठीक है, ससुर के मरने पर पढ़ा जाएगा, ठीक है, भाई ये जिंदा लोगों के लिए भी तो अल्लाह की किताब, कुरान की तिलावत कीजिए और आप कोशिश कीजिए कि आपके यहाँ जो मकामी उलमा है, आपकी मस्जिदों में अक्सर उलमा है, अगर वो तफसीर फन तफसीर जानते हैं, और नहीं तो किसी मुस्तरद और मोतबर तफसीर को, मारिफुल कुरान सबसे आसान है, हर मजलिस में तफसीर, हर मस्जिद में तफसीर की मजलिस जरूर लगाई जाए ताकि हम अल्लाह के कलाम को समझे कि अल्लाह का पैगाम हमारे नाम पर क्या आया है। ये अहद कीजिए इंशाअल्लाह ताला कि हम सब कुरान की तफसीर को जानेंगे इंशाअल्लाह ताला। तर्जमा आजकल उर्दू में भी है, जो लोग जानते हैं वो पढ़ सकते हैं, कुरान करीम की तालीम हासिल करें, और हमारे मदरसों में जो हाफिज कुरान बनाए जा रहे हैं उनको भी कुरान के मानी और मफहूम के साथ हाफिज बनाए ताकि वो कुरान को समझे कि इतनी अजीम दौलत जो अल्लाह ने हमें दी है ये बहुत कीमती है, ला फानी और ला सानी है। इसी तरह कुरान करीम के इस मुल्क में जितने खिदमात हो रहे हैं अल्लाह सबों को कबूल फरमाए, अल्लाह इस मदरसे को कायम और दायम रखे, इसके जाहिर और बातिन में खैर अता फरमाए, कयामत तक इसको हर फितने से अल्लाह महफूज रखे। आस पास और पूरी दुनिया में जितने मदारिस इस्लामिया हैं, खानका हैं, इदारे मस्जिदें, उलमाए हक हैं, अल्लाह ताला दीन के तमाम काम करने वालों को दुनिया और आखिरत में इज्जत आफियत अता फरमाए, हर फितने से अल्लाह महफूज रखे, हर शर से अल्लाह महफूज रखे। मैं आपसे आपके लिए अल्लाह की तौफीक से दुआ करता हूँ, और आप सबसे मैं अपने लिए, अपने अहलोयाल के लिए और पूरी उम्मत मुस्लिमा के लिए दुआ की दरख्वास्त करता हूँ। अल्लाह से दुआ कीजिए।